मिलिया हमिंग बर्ड जो दुनिया की सबसे छोटी चिड़िया है, जिसका साइज सिर्फ 6 सेंटीमीटर के आसपास होता है और जब यह उड़ते हैं तो इनका पंख एक सेकंड में 80 बार फरकता है, जो इतना फास्ट होता है कि कैमरा में भी ठीक से नहीं दिख पाता। और इतना तेज पंख फड़फड़ाने के लिए हमिंग बर्ड को हद से ज्यादा एनर्जी लगानी पड़ती है, जिस वजह से इनका मेटाबॉलिज्म इतना फास्ट हो जाता है कि इन्हें हर 10 मिनट में कुछ खाते रहना होता है और यह दिन भर में लगभग अपने बॉडी वेट के बराबर खाना खा जाता है, जो कि भले ही 2 ग्राम होता है, लेकिन इसे इंसान से कंपेयर किया जाए और अगर हमारा मेटाबॉलिज्म इतना फास्ट हो गया हो तो हमें जिंदा रहने के लिए हर रोज करीब 1,02,000 कैलोरीज खाने पड़ेंगे, जो कि हर दिन 1200 रोटी खाने के बराबर है।